एक बात पूछनी है यार। वो जो यार हल्ट वाले जंगल में कोई रहता है क्या? हाँ वहाँ पे एक बाबा रहता है जो दो प्यार करने वाले को मिलाता है। हाँ यार, एक दिन मैं वहाँ घास काटने गया, सारा डर गया यार। अजीब सा आदमी था यार। उस दिन से आज तक नहीं लौटा मैं। वैसे सच में तो प्यार करने वालों को मिलाता है या वैसे ही? हाँ यार। 3 चल तो यार, लेकर चल मुझे भी वहाँ। कई दिनों से वैसे भी सेटिंग से मुलाकात नहीं हुई। चल तो फिर 3 चल। चल। चल यार। ये नदी पार है। वाह भाई गजरे। अबे ये कैसी जगह है बे? है के? देखो ओ एंट्री के ही पैसे हैं। क्या ये पता है बेटा तुम कितनी आए हो बाबा। मेरा बस रुक जा रुक जा। तो बताओ क्यों आए हैं? प्यार के चक्कर में आए हो। हट हट मेरा। बस वो तो जरा उसके नाम में सोबी की जमीन आ रही ना, मेरा एल करा है ऐसी प्यार। मेरी सास के प्यार के चक्कर में बड़े भारी बने फिर बाबा। उसके बाप का नाम बताओ। उसके बाप का नाम डंडी बाबा। ये तो मेरा नाम है। अरे भागो रे भागो। क्या लो है 3 तक 3 हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? अब वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। धन्यवाद।